अस्सलाम दोस्तों, कैसे हैं? खैरियत से ठीक ठाक। आप अपने मोबाइल फ़ोन में रिंगटोन जो कि किस तरह रख सकते हैं रिंगटोन। सो यहाँ पर ये आ चुके हैं। यहाँ पर इस पर प्रेस करें, उसके बाद यहाँ पर ये रिंगटोन है। क्या करता बॉस। सो थोड़ा ऊपर जाएं, सिम वन रिंगटोन इस पर क्लिक करें, यहाँ पर ये पढ़ें। जो भी चाहें आप यहाँ पर रख सकते हैं। अगर नहीं रखना चाहें नन पर क्लिक करें। अगर क्या करता बॉस, आना ही सो पड़ा। मैं सो मेरी ये रखी हुई है, मैं इसको सेट कर लेता हूँ। क्या सो इस तरह आप भी अपनी रिंगटोन रख सकते हैं। सो थैंक यू सो मच। मिलते हैं अगली अमेजिंग वीडियो में। अगर ये अच्छा लगा तो वीडियो सब्सक्राइब लाजम करें।